Hi friends, this is third video of performing arts. You know that first video is about dance, second video is about music. Now in this third video we are going to discuss about puppets, martial arts and drama. So that complete performing arts will be completed. So I am starting with puppets. इसी इससे कोई क्वेश्चन नहीं आता है. जनरली रेयर केस में अगर क्वेश्चन आएगा भी है तो ये क्या होगा, कौन सी पपेट्री कहाँ फेमस है, कौन सी स्टेट में पॉपुलर. इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा, जस्ट आपको बताना चाहिए सम इम्पोर्टेंट पपेट्री आर्ट कहाँ कौन सी स्टेट में पॉपुलर है. एंड मे बी नो सम फेमस पर्सनैलिटीज के बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है. सारे परफॉर्मिंग आर्ट्स का पर्सनैलिटीज हम एंड पे देखेंगे. First, the earliest reference of puppetry is found in Silappadikaram. Silappadikaram एक book है संगम literature में. So वहाँ earliest reference puppet की बारे में लिखा है Silappadikaram में. ये Silappadikaram वगैरह बारे में हम literary arts में पढ़ेंगे, don't worry. The earliest reference of the word puppet is from Silappadikaram, not from Natyashastra. Generally dance and music के बारे में Natyashastra में लिखा है, लेकिन puppet के बारे में नहीं लिखा. Generally it was mentioned about the word सूत्रधार. सूत्रधार means might be the director kind of thing. So सूत्रधार word लिखा है नाट्यशास्त्र में, but puppetry art या puppet के बारे में कुछ नहीं लिखा. But ये सारा आपको कोई काम का नहीं है. Maybe it must have originated in about around 500 BC. Don't worry much about this. Generally, they can be classified into four types: string puppets, shadow puppets, rod puppets, and glove puppets. Don't take it too seriously. Just sun liya, chod diya. Theek hai? String, shadow, rod, glove. Let's start with string puppets. Important art of string puppets I am going to give you. One is Katputli. Katputli is popular in Rajasthan. Even there is a place Kotputli in Rajasthan. Kat means wood, putli means doll. Katputli. It is an art of Rajasthan. If you see this, not required वैसा बता रहा हूँ. इसकी costumes देखेंगे तो they are designed in early medieval Rajasthani style. Long skirts without legs, because these are using strings, string puppets. You can see in the picture, just इतना चाहिए. कठपुतली इज फ्रॉम राजस्थान. जनरली अगर रेयर केस में क्वेश्चन आएगा तो कैसा आएगा, कठपुतली, कुंदे, गोम्बे, अट्टा, तीन चार पपेट्री देगा, कॉलम बी में चार स्टेट्स देगा, मैच करो. और विच ऑफ द अबोव इज करेक्टली मैच्ड आर इनकरेक्टली मैच्ड, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं. इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा. सो जस्ट इसलिए याद रखना, कठपुतली आर्ट इट्स ए पपेट्री आर्ट फ्रॉम राजस्थान. और पूछ सकते हैं कठपुतली विच इज वेरी पॉपुलर फ्रॉम एंशियंट टाइम और मिडिवल टाइम, व्हाट इज इट, इट इज ए मार्शल आर्ट, इट इज ए पपेट्री, इट इज ए डांस फॉर्म, ऐसा भी पूछ सकते हैं कभी कभी. का मतलब पेपर सेटर इज जस्ट वॉन्ट टू टेस्ट हैव यू कम अक्रॉस दिस वर्ड आर नॉट. सो ज्यादा तंग होने की जरूरत नहीं, जस्ट सुन लिया कठपुतली, मैंने सुना है ये राजस्थान का पपेट्री है, स्ट्रिंग पपेट है. नेक्स्ट कुंदेई. कुंदेई इज फ्रॉम ओडिशा. इसमें भी अगर देखेंगे लॉन्ग स्कर्ट्स पहना हुआ, लाइक जात्रा स्टाइल. जात्रा एक थिएटर आर्ट है, ईस्टर्न इंडिया में पॉपुलर है, वेस्ट बंगाल, झारखंड, ओडिशा में. उस स्टाइल में दीज कॉस्ट्यूम्स आर डिजाइंड. So the costumes resemble those worn by actors of Jatra traditional theatre. But it is all not required for you. Just itna yaad rakhna, kunde is a puppetry art from Odisha. Agar puche what is kunde puppetry, kahan popular hai Odisha, isse jyada kuch nahi chahiye. Hum thodi jaake perform karna. Okay. Next, gombe atta. Gombe means doll, atta means play. So gombe atta is from Karnataka. It's a puppetry art of Karnataka. Yakshagana is very popular drama theater art from Karnataka. So these characters are styled or designed in the form of like Yakshagana. Gombe Atta is from Karnataka. It's a puppetry art from Karnataka. That's it. That is sufficient to remember. Last one, Bommalatam. Bomma means doll, atam means play. So again, same meaning. Bommalatam is from Tamil Nadu. So Bommalatam is also a puppetry from Tamil Nadu. इसमें both string puppets भी होंगे, rod techniques भी use होगा. So they combine the techniques of both rod and string. But anyway, it is not required for you. Just एक idea के लिए बता रहा हूँ. So rod का मतलब you see the legs. Here if you see in the figure,
रॉड्स की वजह से दे आर स्टैंडिंग. पिछले सारे क्या है, दे आर हैंग्ड. नाउ दी स्ट्रिंग्स आर ओनली यूज टू ए हाथ ऊपर नीचे करने का वैसा, बट एक्चुअली रॉड टेक्निक भी यूज किया यहाँ. बट एनी वे डोंट वी डोंट गो डीप इन टू दिस. हम कोई ये डॉल्स तैयार करके बेचना थोड़ी है. सो जस्ट याद रखना, बोम्बलाटम इज ए पपेट्री फ्रॉम तमिलनाडु, दैट इज मोर देन सफिशियंट. सो क्या हमने देखा, कठपुतली फ्रॉम राजस्थान, कुंदे फ्रॉम ओडिशा, गोम्बे अट्टा फ्रॉम कर्नाटका, बोम्बलाटम फ्रॉम तमिलनाडु, दीज आर ऑल फॉर स्ट्रिंग बेस्ड पपेट्री, दैट्स सफिशियंट. नाउ वी सी शैडो पपेट्स. इसमें आपको याद होना चाहिए तोगलु गोम्बे अट्टा. गोम्बे अट्टा ऑलरेडी यू हैव सीन कर्नाटका. तोगलु मीन्स लेदर. So leather is what happened. A leather picture will be kept in front of light, so the shadow will come on the screen. So Tagalu Gombe Atta is a puppetry, shadow puppetry from Karnataka. Don't worry how to remember these names. We automatically याद हो जाएंगे आपको. हम इतना focus करने की जरूरत नहीं. हमने तैयारी करके exam नहीं देना, बस सारे हमने सुना. वी कम अक्रॉस एवरीथिंग, देन यू गो फॉर द एग्जाम, ऑटोमेटिकली क्लियर होगा. वे सब ऑटोमेटिकली याद होगा. वे कैसा याद रखना भी मैं आपको समझाऊंगा, डोंट वरी. नेक्स्ट तोलु बोम्मलाट, इट इज फ्रॉम आंध्र प्रदेश. तोलु मीन्स लेदर, बोम्मा मीन्स डॉल, आटा मीन्स प्ले, सेम मीनिंग. सो तोलु बोम्मलाट इज अ शैडो पपेट्री फ्रॉम आंध्र प्रदेश. रावण छाया, छाया मीन्स शैडो, यू नो रावण छाया इज ऑल्सो शैडो पपेट्री फ्रॉम ओडिशा. सो तगलु गोम्बे अट्टा फ्रॉम कर्नाटका, तोलु बोम्मलाट फ्रॉम आंध्र प्रदेश, रावण छाया फ्रॉम ओडिशा. बस इतना याद रखना, बहुत है. नाउ वी विल गो टू रॉड पपेट्स. रॉड पपेट्स में इंपॉर्टेंट है वन पुतुल नाच, पॉपुलर इन वेस्ट बंगाल. पुतुल नाच फ्रॉम वेस्ट बंगाल. इसका भी सिमिलर टू जात्रा थिएटर, बट नॉट रिक्वायर्ड फॉर यू. जस्ट रिमेंबर पुतुल नाच इज ए पपेट्री, रॉड पपेट्स फ्रॉम वेस्ट बंगाल, दैट इज सफिशियंट. एंड एमपुरी फ्रॉम बिहार, एमपुरी फ्रॉम बिहार, पुतुल नाच वेस्ट बंगाल, एमपुरी बिहार, दैट इज सफिशियंट. इतना याद रख लीजिए, बहुत है. नेक्स्ट ग्लव पपेट्स, पाव कूतु, पाव कूतु, पावा डॉल, कूतु प्ले, पाव कूतु फ्रॉम केरला, पाव कूतु फ्रॉम केरला. सो दिस इज ऑल अबाउट पपेट्री. वेरी सिंपल, हार्डली नॉट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. मे बी 20 साल में एक बार एक क्वेश्चन आएगा. ये भी पूरा क्वेश्चन नहीं होगा इसी पे. मे बी कहीं कॉलम ये में पाव कूतु लिखा, देन गटका लिखा, देन गरबा लिखा, देन समथिंग लिखा. कॉलम बी में लिखा पपेट्री, मार्शल आर्ट, डांस, म्यूजिक, मैच करो, समथिंग लाइक दैट, नथिंग मोर देन दैट. सी दिस इज जस्ट जनरल स्टडीज. यू आर गोइंग टू बी एन ऑफिसर, यू आर गोइंग टू, ऐसा नहीं है आईएएस क्लियर नहीं हुआ तो जाके पपेट्री खेलना बैठना थोड़ी है. सो जस्ट रिवाइज कर लेते हैं. हमने देखा कठपुतली फ्रॉम राजस्थान, ये अर्ली मिडिवल स्टाइल ऑफ राजस्थानी स्कर्ट्स पहन के होंगे, बट नॉट रिक्वायर्ड. कुंदे फ्रॉम ओडिशा, ये यात्रा स्टाइल का ड्रेस पहन के रहेंगे. गोम्बे अट्टा फ्रॉम कर्नाटका, लाइक एक्सगना कैरेक्टर्स. बोम्मलाटम फ्रॉम तमिलनाडु, डिजाइन टेक्निक ऑफ बोथ रॉड एंड स्ट्रिंग. सो दिस इज ऑल अबाउट स्ट्रिंग पपेट्स. देन वी हैव सीन शैडो पपेट्स, रावण छाया फ्रॉम ओडिशा, तोगलु गोम्बे अट्टा फ्रॉम कर्नाटका, तोलु बोम्मलाट फ्रॉम आंध्र प्रदेश, दैट इज सफिशियंट. रॉड पपेट्स, पुतुल नाच फ्रॉम वेस्ट बंगाल, यमपुरी फ्रॉम बिहार, ग्लव पपेट्स, पाव कूतु फ्रॉम केरला. दिस इज सफिशियंट. जस्ट नेम्स याद रख लीजिए एंड स्टेट्स याद रख लीजिए, ज्यादा से ज्यादा. इससे ज्यादा कुछ याद रखने का कोशिश मत करिए, जरूरत ही नहीं आपको. ओके, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड मार्शल आर्ट्स. अगेन सेम, नो क्वेश्चन विल बी आस्क्ड, ओनली यू जस्ट रिक्वायर टू नो द नेम एंड इन विच स्टेट इट इज पॉपुलर. इससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए आपको.
आपको समझाने के लिए, इजी बनाने के लिए मैं इसको थ्री टाइप्स में डिवाइड कर रहा हूं, वेपन बेस्ड, बॉक्सिंग काइंड, रेजलिंग काइंड। वे वैसा मैंने नेम दिया, ऐसा कहीं नहीं पूछेगा विच ऑफ द फॉलोइंग इज वेपन बेस्ड मार्शल आर्ट, ऐसा क्वेश्चन तो नहीं आना आपको। सो डोंट वरी विच इज वेपन, बॉक्सिंग, रेजलिंग, मैंने कैटेगराइज करेंगे तो इजीली याद होगा, इसलिए मैं कर रहा हूं, अदरवाइज तो कोई काम का नहीं है। वे पहले चीज है गटका, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आता रहेंगे। गटका इज फ्रॉम पंजाब। जस्ट इमेजिन आप पंजाब गया, गुरुद्वारा के बाहर आपने ऐसा प्ले देखा, किसी से पूछा ये क्या हो रहा है, देन दे टोल्ड दैट इट इज ए गटका मार्शल आर्ट, सिख कम्युनिटी के साथ जोड़ा हुआ। गटका फ्रॉम पंजाब, नथिंग इज रिक्वायर्ड। क्वेश्चन का ऐसा आ सकता है व्हाट इज गटका, इतना भी पूछ सकता है, कभी कभी इतना सिली क्वेश्चन आता है, हम मानने को तैयार नहीं होते इतना सिली क्वेश्चन यूपीएससी में क्यों आएंगे, लेकिन आएंगे। गटका क्या है, ऑप्शन होगा मार्शल आर्ट जहां होगा वैदिक करना होगा आपको, और थोड़ा ज्यादा पूछना होगा तो गटका कौन सी स्टेट का पॉपुलर मार्शल आर्ट है, या तीन चार मार्शल आर्ट्स कॉलम्बिया में दिया, कॉलम्बिया में तीन चार स्टेट्स दिया, मैच करो, या कौन सी करेक्टली मैच हुआ, कौन सी इनकरेक्टली मैच हुआ, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। सो याद रखना गटका एक मार्शल आर्ट है, ये पंजाब में पॉपुलर है। नेक्स्ट स्क्वे, स्क्वे भी एक मार्शल आर्ट है, जे एंड के में पॉपुलर है। बस इतना बहुत है, ये क्या होता है एक आयरन रॉड होता है, वे रॉड से फाइट करेगा। डोंट ट्राई टू लर्न ये रॉड का लेंथ कितना होता है, डायमीटर कितना होता है, क्या करेंगे, जस्ट इतना चाहिए आपको, स्क्वे एक मार्शल आर्ट है, कश्मीर में पॉपुलर है, दैट इज सफिशियंट। नेक्स्ट ह्यून लैंगलॉन, ह्यून लैंगलॉन भी एक मार्शल आर्ट है, ये मणिपुर में पॉपुलर है, लेकिन ये ह्यून लैंगलॉन कहीं आपको ज्यादा पूछेगा नहीं, बट इसमें दो कॉम्पोनेंट्स होता है ह्यून लैंगलॉन में, एक है तंगता, दूसरा है सरित सरक। यू कैन सी हियर आई एम अंडरलाइनिंग, तंगता विच इज आर्म्ड कम्बैट, एंड दूसरा है सरित सरक विच इज एन अनआर्म्ड कम्बैट। सो ह्यून लैंगलॉन कंसिस्ट ऑफ टू मेन कॉम्पोनेंट्स, नेमली तंगता और आर्म्ड कम्बैट, एंड सरित सरक और अनआर्म्ड कम्बैट। सो ज्यादा से ज्यादा आपको एग्जाम में तंगता दिख सकता है, सो तंगता भी पूछेगा तो इट इज पार्ट ऑफ ह्यून लैंगलॉन, सो इट इज फ्रॉम मणिपुर। सो तीन वर्ड्स आपको याद रखना, ह्यून लैंगलॉन, तंगता, सरित सरक, कुछ भी आपको दिखेगा तो आंसर है मणिपुर, मार्शल आर्ट ऑफ मणिपुर, बट तंगता ज्यादा दिखने का चांस है आपका। होप यू अंडरस्टैंड दिस। नेक्स्ट इज मर्दानी केल, पॉपुलर इन महाराष्ट्र, इवन टिल डे इफ यू गो टू कोल्हापुर एंड ऑल दोज एरियाज यू कैन सी दिस मर्दानी खेल फ्रॉम महाराष्ट्र, बस इतना याद रख लीजिए। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट कलारी पायट्टू, इट इज मार्शल आर्ट फ्रॉम केरला, कलारी पायट्टू फ्रॉम केरला, इट इज वेरी एंशियंट, इफ यू सी इट इज मार्शल आर्ट विच इज ऑरिजिनेटेड ऑलमोस्ट during 2nd century BC to 2nd century AD, so you can understand how old it is, so very ancient, rest of the things have developed recently comparatively, so this is very old, so Kalaripayattu, you remember, simply question ho sakta hai what is Kalaripayattu, answer hona chahiye martial art, or Kalaripayattu is popular in which place, Kerala, getting me, and some parts of borders Tamil Nadu, Kerala, South India yaad rakhna, itna confuse bhi nahi karega ve, अदरवाइज मोर इन केरला, अगर आप कुछ मूवी देखा हो तो बागी, बागी मूवी, सो यू विल यू वुड हैव सीन दिस। नेक्स्ट सिलंबम, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, सिलंबम इज ए स्टिक फाइट पॉपुलर इन तमिलनाडु, इसके बारे में शिलप्पाधिकारम में भी लिखा, शिलप्पाधिकारम एक बुक है, नॉवल है, संगम लिटरेचर में आएगा, हम पढ़ेंगे लिटरेरी आर्ट्स में, सो शिलप्पाधिकारम में भी देर इज ए मेंशन अबाउट सिलंबम स्टिक फाइट in Tamil Nadu, it is also very old, so Kalaripayattu, Silambam yaad rakh lijiye, similarly Gatka is also important, so ye teenon pe hi zyada se zyada questions aata rahenge, getting me, now we will see a kind of boxing type, Mushti Yuddha, also called Mooki Boxing, Mushti Yuddha also called Mooki Boxing, it would have been, it is assumed that it is originated in Benares in about 3rd century AD, again old,
Now it has lost its importance. So just remember Mushti Yuddha or Muki Boxing, a kind of martial art, originated in Banaras, 3rd century AD. Nothing more to know. Next, Malla Yuddha, wrestling type mein aayenge to, Malla Yuddha. Malla Yuddha is very old, oldest in fact. It is oldest since, practiced since 5th millennium BC, 5th millennium. You can understand how old it is. Even Silambam, Kalaripayattu, they are just 2nd century BC, 200 BC. Now it is 5000 BC, very old. Even there was mention about this in Mallapuran, Mahabharat, Ramayana, even you would have seen in Mahabharat and all. So this kind of fighting, wrestling. So even Siddhartha Gautama, before being Gautam Buddha, he is known to be a famous, a well-practiced Mallayuddha wrestler. So Mallayuddha, very old. Mallapuran mein, Mahabharat mein, Ramayana mein mention kiya, Siddhartha Gautama also Mallayuddha wrestler hai. Still popular in South India. Getting me about Mallayuddha. Next thing is Pehlwani or Kusti. Same Mallayuddha hi, with the influence of Persian influence, it has converted like Pehlwani or Kusti in North India. So Mallayuddha with the influence of Persian created Kusti. Popular in North India. Even if you see Babar. Babar himself is a Pehlwan. With two bande ko uta ke bahut tez bhag sakte hai. Similarly, Rajputs, they used to practice this. They used to take it as a prestige symbol or whatever it is. So, Pehlwani or Kusti, North India. And the last one is Vajramushti. Not important. Vajramushti mein kya hota hai? Haath mein, agar aap dekhenge yaha figure mein, yaha jaha maha mark kar raha ho, haath mein kuch pakda hai abhe. Ye kind of metallic ring, khadi jaisa. Ye pakad ke, I mean, you know, they fight. So, isme weapon bhi hota hai. So it is a wrestling with weapon. Usko hum bolte Indra Mukhi or Indra's fist. But don't try to remember, you don't require it. Ye Maurya's time pe, Chalukya's time pe, Karnataka area mein, South India mein popular tha. Now it has no importance. It has lost its importance. So Chalukya's and Maurya time pe, it was popular in Southern India, lost its popularity. Otherwise not required, don't worry. What all you require is, not all the एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू में देखेंगे तो स्क्वेयर याद रख लीजिए फ्रॉम जेएंडके, गटका याद रख लीजिए फ्रॉम पंजाब, ह्यून लैंगलॉन, तंगता और सरित सरक मणिपुर. तंगता आमड़ है, सरित सरक अनामड़. मर्दानी केल महाराष्ट्र, सिलंबम फ्रॉम तमिलनाडु, इवन मेंशन्ड इन शिल्पाधिकारम, कलारीपयट्टू फ्रॉम केरला, वेरी ओल्ड. So these are all weapon based. You see more, Mallayuddha from South India, very old, Siddhartha Gautama, Mahabharata, Ramayana, Mallapuran, yes, all. Then Vajramushti from South, ispe ek weapon bhi hota hai, and Chalukyas and Maurya's time pe popular tha in South India. Pehlwani or Kusti, North India, converted like this. Mallayuddha is only converted like this with the Persian influence, Babar and Rajputs. Then Muki Boxing or Mushti Yuddha originated in Banaras in 3rd century AD. So this is all what about the martial arts. See, there was a question in 2014 paper. With reference to India's culture and tradition, what is Kalaripayattu? This is what I am always trying to say. Paper setter never want to trouble you. But aap khud nahi samajh paate, khud hi trouble ho jate aap. You never try to understand his goodness. Once you understand, you enjoy the exam. And you understand how simple it is. Kuch bhi ne Kalaripayattu kya hai? If you would have listened to this name, you can answer this. It is a martial art. Options dekhe. It is an ancient bhakti cult of Saivism. Meaningless. It is an ancient style bronze and brass work. See, it is an ancient form of dance drama. Kathakali is dance drama. Satriya is dance drama. So it is not. So it is an ancient martial art. The keyword is here. So the answer is D. How silly questions are coming. Hope you are understanding me. So this is all about martial arts. Next we will see theatre art or drama.
इस पे भी क्वेश्चंस रेयरली आता है, जस्ट इतना आपको बताना चाहिए कौन सी ड्रामा, कौन सी थिएटर आर्ट कौन सी स्टेट में पॉपुलर है, इससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। ये कौन सी ड्रामा में कितना लोग होंगे, वे कितने टाइम में प्ले करेगा, कब प्ले करेगा, कितना चार्जेस होंगे, क्या करेंगे, बुक में तो बहुत दिया होता है नॉनसेंस। वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन ऑल दैट, वी कम अक्रॉस एवरीथिंग बट इन द वे वी रिक्वायर, गेटिंग मी, दैट इज व्हाट आई एम प्रोवाइडिंग यू। First is Band Patar. It is not very important. It is from Kashmir. Band Patar. This is called Band. This. So Band Patar from Kashmir. ये क्या है? It is a combination of dance, music, acting, सब कुछ होता है इसमें. पूरा drama है. Band Patar Kashmir का. Not very important. बस Band Patar Kashmir. सुन लिया. कभी कश्मीर गया, आता आता ये देख के आया, ऐसा इमेजिन करो। यू सी ऑल दी थिंग्स, आपको है ना थोड़ा टाइम लगा के इमेजिन करना चाहिए। एक टूर पे गया, सब देखते देखते आया आपने, देन यू नेवर फॉरगेट। मैं तो वीडियो में फटाफट कर रहा हूं, बट आप थोड़ा टाइम स्पेंड कर लीजिए इन चीजों पे। नेक्स्ट करियाला, नॉट एट ऑल इंपॉर्टेंट। इट इज फ्रॉम हिमाचल प्रदेश, इट्स ए ड्रामा फ्रॉम पॉपुलर इन हिमाचल प्रदेश, करियाला, बट डोंट ट्राई टू रिमेंबर, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, करियाला। Then Swang. Swang is also drama popular in Rohtak. Rohtak area में भी popular है, in Haryana. वहां हरियाणवी language में होता था, होता है। And Hathras में भी popular है, एक शहर है यूपी में, वहां ब्रज भाषा में होता है। So Swang from Rohtak Haryana and Hathras UP. But not required, just सुनो और छोड़ो। This is important. नाटंकी, नाटंकी ये ड्रामा फ्रॉम उत्तर प्रदेश, इसको याद रखना, नाटंकी फ्रॉम उत्तर प्रदेश, नाटंकी यूपी। यात्रा, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, यात्रा इन ईस्टर्न स्टेट्स, वेस्ट बंगाल, झारखंड एंड ओडिशा, यात्रा, इसको भी याद रखना। भवाना, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, ऑल्सो कॉल्ड अंकिया नाट, इट इज पॉपुलर इन असम, भवाना अंकिया नाट फ्रॉम असम, इसको भी याद रखना। नाटंकी यूपी, यात्रा ईस्टर्न इंडिया मीन्स झारखंड ओडिशा एंड वेस्ट बंगाल, भवाना अंकिया नाट फ्रॉम असम। भवाई, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, फ्रॉम गुजरात, यू कैन सी इन द फिगर देर आर 7 पॉड्स ऑन द हेड एंड जो बेस है मे बी ग्लास पीसेस होगा यहां या नेल्स होगा, इट इज नॉट ए स्मूथ सर्फेस, सो यहां बैलेंस करते हुए ये करना चाहिए। सो बट वी डोंट रिक्वायर हाउ दे परफॉर्म, वी जस्ट रिमेंबर भवाई फ्रॉम गुजरात, नथिंग मोर इज रिक्वायर्ड। नेक्स्ट मार्च, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, इट इज फ्रॉम मध्य प्रदेश, मार्च फ्रॉम मध्य प्रदेश, इट्स ए ड्रामा फ्रॉम मध्य प्रदेश। जो मैं अभी बता रहा हूं ये कोई काम का नहीं, वैसा बता रहा हूं, इसमें बीच में डायलॉग्स होंगे, songs are given prominence in between the dialogues, sorry dialogues के बीच में songs होंगे, so उन dialogues को बोलेंगे बोल, the term given for dialogues are is बोल। similarly and rhyme in narration is termed vanag, vanag means rhyme, and the tunes of this theater are known as rangat, no need to remember, बोल means dialogues, vanag means rhyme, rangat means tunes, बट याद क्या रखना, मार्च इज ए ड्रामा फ्रॉम मध्य प्रदेश, ये याद रख लीजिए। नेक्स्ट तमाशा, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, तमाशा फ्रॉम महाराष्ट्र, तमाशा इज ड्रामा फ्रॉम महाराष्ट्र। जो मैं बता रहा हूं अभी ये भी इतना इंपॉर्टेंट है, वैसा बता रहा हूं, इसमें जो मेन एक्ट्रेस होगा, द लीड एक्ट्रेस विल बी एक्सपोज टू डांस मूवमेंट्स, सो सी द चीफ एक्सपोनेंट ऑफ डांस मूवमेंट्स, सो शी इज कॉल्ड मुर्की, शी इज नोन एज मुर्की, बट डोंट ट्राई टू मगअप, जस्ट वैसा बता रहा हूं मुर्की, बट तमाशा महाराष्ट्र, इतना तो याद रख लीजिए, गेटिंग मी। नाटंकी यूपी याद रख लीजिए, देन यात्रा याद रख लीजिए वेस्ट बंगाल उड़ीसा झारखंड, देन भवाना अंकिया नाट याद रखिए असम, भवा याद रखिए गुजरात, मार्च याद रखिए मध्य प्रदेश, तमाशा याद रखिए महाराष्ट्र। और नीचे दशावतार, ये कोंकण गोवा एरिया में, सो इसमें दशावतार, पैरेलली ये भी समझाता हूं, दशावतार्स क्या है, 10 इनकार्नेशंस ऑफ लॉर्ड विष्णु, कहीं पूछेगा तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इनकार्नेशन ऑफ लॉर्ड विष्णु, यह मैं कवर कर रहा हूं। सो दो हजार मत्स्य
बिकॉज इतना तो आपको बता सब बता होना चाहिए. मत्स्य कूर्मा वराह नरसिंह वामन परशुराम राम कृष्ण कहीं बलराम बोलते हैं साउथ में ऐसा बुद्धा एंड कल्कि. सो दीज आर 10 इनकार्नेशन ऑफ लॉर्ड विष्णु. सो दशावतार ड्रामा फ्रॉम कोंकण गोवा. नेक्स्ट थेय्यम फ्रॉम केरला. नॉट वेरी इंपॉर्टेंट जस्ट सुन लिया छोड़ दो. थेय्यम फ्रॉम केरला. थेय्यम मीन्स काइंड ऑफ गोस्ट एविल. थेय्यम फ्रॉम केरला. कूडियट्टम फ्रॉम केरला. इफ यू रिमेंबर कथाकली का ऑरिजन में कूडियट्टम भी था. कूडियट्टम इज फ्रॉम केरला. ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इट इज सैंस्क्रिट थिएटर आर्ट. सो इट इज अ फॉर्म ऑफ सैंस्क्रिट थिएटर परफॉर्म्ड इन द स्टेट ऑफ केरला. And it is very old, believed to be 2000 years old. That's why we are remembering, very ancient. And it is officially recognized by UNESCO also as a masterpiece of the oral and intangible heritage of humanity. So that's why you remember Koodiyattam from Kerala. Sanskrit theatre art. Next is Krishnattam. It's a temple art, depict the stories of Lord Krishna, Kerala. Krishnattam, based on the theme of Lord Krishna, Kerala. Similarly, Ramanattam is based on theme of Lord Rama. That is also from Kerala. This is not very important. My voice is telling you. Mudiyattu. I will tell you a lot of things. Because if I don't tell you this, then it will cover 30 hours. If you cover 30 hours in the syllabus, then you won't believe me. You don't believe me. You will think that how did it cover 30 hours? That means they didn't study all. That's why I am studying hard. Otherwise, 30 hours is a lot. उसके बाद 4 घंटे में रिवाइज कर सकते हैं. मैं जबरदस्ती 30 घंटे को 90 घंटे में लेके जाने का कोशिश कर रहा हूं ये सारे बकवास ऐड करके. मुड़ियट्टु फ्रॉम केरला. ये भी कोई काम का नहीं है. वे काली टेंपल्स में परफॉर्म करता है. काली टेंपल्स ऑफ केरला. बट डोंट ट्राई टू रिमेंबर. मुड़ियट्टु याद रखना ही बकवास है. उसके अलावा काली टेंपल्स में परफॉर्म करता है. कौन सी महीना में परफॉर्म करता है. कितना देर की परफॉर्म करते हैं. क्या करेंगे ये सब जान के. This is very important. Yakshagana, very popular also, very important. Aapko yaad rakhna hai. Yakshagana is from Karnataka. Very, very popular. It is very complicated also. It is actually based on mythological stories and Puranas. It is a form that combines dance, music, dialogue, costume, makeup, stage technique, sab kuch hota hai isme. Very complicated. Even you see the makeup. आहार या अभिनय जैसा कथाकली में देखे वे सारे हैं. म्यूजिक डायलॉग्स कॉस्ट्यूम सब कुछ इसमें है. सो इट इज ए फ्यूजन ऑफ एवरीथिंग जस्ट लाइक ए डांस ड्रामा टाइप. सो दिस इज यक्षगाना वेरी पॉपुलर कर्नाटका. इसको याद रख लीजिए. सी बार बार यही तीन चार चीज आता है. यक्षगाना हो गया भवोना हो गया अंकियानाट. सिमिलरली तमाशा हो गया माच हो गया. वही चार पांच है ना घूम घूम के वही आता रहता है एग्जाम में. बिकॉज पेपर सेटर को भी यही चीज जानता है क्योंकि यही तो पॉपुलर है. इतना डीप में जाके कहीं से पकड़ के आके थोड़ी पूछेगा. नॉट रिक्वायर्ड जैस वैसा बता रहा हूं. तेर कूतु. इट इज फ्रॉम तमिलनाडु. तेरु मीन्स स्ट्रीट कूतु मीन्स प्ले. सो तमिलनाडु का स्ट्रीट प्ले है. वे एक्चुअली रेन गॉडेस मरियम्मा करके एक रेन गॉडेस. उसकी रिच हार्वेस्ट के लिए वे टेम्पल फेस्टिवल में सेलिब्रेट करता है परफॉर्म करता है. अदरवाइज नथिंग इज रिक्वायर्ड. जस्ट तेर कूतु तमिलनाडु. वे भी याद रखने की जरूरत नहीं. सो दीज आर ऑल सम इंपॉर्टेंट थिएटर आर्ट्स आर ड्रामा इन आवर कंट्री. नाउ लेट मी समराइज एवरीथिंग. व्हाट ऑल वी हैव लर्नड. वी हैव सीन बांड पात्र फ्रॉम जे एंड के. इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ डांस म्यूजिक एक्टिंग एवरीथिंग. Karyala from Himachal Pradesh. These are all not important, okay? Swang, Haryana, Rohtak is popular. UP mein Hathras is popular. Natankai, UP. Ye yaad rakhna. Similarly, Jatra from eastern part, West Bengal, part of Jharkhand, part of Odisha. This is also yaad rakhna. Bhavona or Ankiyanat from Assam. Isko bhi yaad rakh lijiye. Bhavai from Gujarat. Yaad rakh lijiye. माच फ्रॉम मध्य प्रदेश. याद रख लीजिए. वे कोई काम का नहीं. डायलॉग को बोल राइम को वनक ट्यून्स को रंगत बोलेंगे. कहीं पूछेगा नहीं. मुर्की सॉरी तमाशा महाराष्ट्र. चीफ एक्ट्रेस मुर्की. ये कोई काम का नहीं. तमाशा याद रखिए महाराष्ट्र.
दशावतार कोंकण गोवा. दशावतार क्या है? मत्स्यावतार, कूर्मावतार, वराहावतार, नरसिंहावतार, वामनावतार, परशुराम, राम, कृष्णार, बलराम, बुद्धा, कल्कि. ओके, ये याद रख लीजिए. हमने देखा यक्षगान वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम कर्नाटका. इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ डांस, म्यूजिक, डायलॉग, कॉस्ट्यूम, मेकअप, एवरीथिंग. डांस ड्रामा समझो. एंड इट इज बेस्ड ऑन माइथोलॉजिकल स्टोरीज एंड पुराणास. यक्षगान इज वेरी इंपॉर्टेंट. तेरकूतु इज नॉट इंपॉर्टेंट तमिलनाडु, मरियम्मा, रेन गॉडेस के लिए. कूडियट्टम इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. सैंस्क्रिट थिएटर है, 2000 ईयर्स ओल्ड, यूनेस्को रिकग्नाइज. नॉट वेरी इंपॉर्टेंट मुडियट्टू फ्रॉम केरला, परफॉर्मड इन काली टेम्पल्स. सिमिलरली तेय्यम फ्रॉम केरला. जस्ट वैसा याद रखना, अदरवाइज कहीं पूछना नहीं है. सिमिलरली कृष्णा अट्टम फ्रॉम केरला, रामन अट्टम फ्रॉम केरला. कृष्णा प्ले, रामा स्टोरीज, ये सारे याद रख लीजिए. सो दिस इज ऑल अबाउट ड्रामा. सो मार्शल आर्ट्स, पपेट्स, ड्रामा. सो दिस इज ऑल इज द थर्ड पार्ट. होप यू अंडरस्टैंड दिस. वेरी सिंपल वीडियो, वेरी इजी.